तो हम गाड़ी सर्विस तो कर रहे हैं और शायद कॉन्डम वगैरह रख रखे हैं ना, वैसे कॉन्डम नहीं वैसी चीज है। खोल रे, खोल खोल फटाफट खोल। 10 की टॉमी तो ये बोल्टो खोल। बैटरी है, ये छोटी सी बैटरी है, बड़ी कमाल की है ये पूरी गाड़ी को हैंडल कर रही है। छोटू लिया यार, पेप्सी पेप्सी पिलाएंगे गाड़ी को जो नचेगी। लिया लिया, ये लिया। अनिति मत करा यार, तू लिया फटाफट। ए, माँ की खावा गोपीनाथ की कचौड़ी, गोपीनाथ की कचौड़ी खाएगा गोपीनाथ की। मैं सर्विस कर रहा हूँ तो देखे ना यार, ये गधे की भोसड़ी कर लेंगे, ये सर्विस कर ले इनने। ला रहे वायरिंग पेच कसला, ये कर लेते तो मेरी बात ही नहीं होती यार। ला रहे छोरा 5 के लियो, 5 के ला। डोगरी का इतरा रही है, दे डोगरे पे डोगरी बड़ी इतरावे लगे भाई तेरी कसम। तो हमारे सेंटर पे ये आई है आज गाड़ी बाइक सर्विस के लिए, और हम चेक करेंगे इसमें बहुत सारी चीज है। ओ भगवान भली करे, 2 4 छोरा और वहां जल्दी से। अभी जरा जरा हबड़ जबड़ मत करे ने, थोड़ा सा ऊपर ले। छोड़। ऊपर उठा रख थोड़ा। नहीं छोटू पकड़िए ना। हटा रहे। तो हमने यहाँ को मैन फोड़ दो जो का किडनी, किडनी जो चीज है ना, किडनी किडनी खोल दे हमने। अब यहाँ की सांस की नलकी खोलेंगे। सांस के नल के मतलब नल के बोले तो आदमी की सांस लेने की कैपेसिटी। रुक जा, तसल्ली कर ले। ये क्या मुर्गा? अब देखियो भैया बिना कपड़ों के कैसे लगे, ऐसा लग रहा है बत्ते बत्ते छोरी सी नई नौली सी। हैं ढक्कन खुलेगा।